नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो के साथ, जिसमें हम देखने वाले हैं 3 बड़ी मिस्टेक जो ज़्यादातर अभ्यर्थी कर रहे हैं। उन मिस्टेकों पर हम यहाँ चर्चा करेंगे और साथ ही देखेंगे कि उनका कैसे आप लोग उनसे बच सकते हैं। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं अपना ये वीडियो। तो गाइस, हम आ चुके हैं स्क्रीन पे और यहाँ पे हम देखने वाले हैं बारी बारी से 3 गलतियों को देखेंगे। और मैं आपको बता दूं कि अगर आपको एक गलती नहीं देखनी, आपको डिस्क्रिप्शन में टाइम मिल जाएगा, उस पर क्लिक करेंगे तो तीनों गलतियों का हम टाइम यहाँ पे सेट कर देंगे, जिस पे क्लिक करके आप नेक्स्ट गलती पे जिस पे आप देखना चाहें वो देख सकते हैं। तो 3 गलतियों में सबसे पहली गलती जो है लेट पहुँचना। तो लेट पहुँचने के बारे में हम कई बार आपसे कह चुके हैं कि रिपोर्टिंग टाइम या उससे आधा घंटा पहले पहुंचने की कोशिश करें। जैसे सुबह की आपकी 8 बजे रिपोर्टिंग टाइम है तो 7:30 से 8 तक आपको पहुंच जाना है हर हाल में, क्योंकि यहीं से शुरुआत होती है फेल होने की। यही मेन सीढ़ी है फेल होने की। अगर यहाँ आप लेट पहुंचते हैं तो आपका कॉन्फिडेंट लेवल नीचे हो जाता है, जिससे आपको दिक्कत हो सकती है। तो और आप आराम से जाएं, ज़्यादा स्ट्रेस ना लें, आराम से आपकी टाइपिंग निकल जाएगी। तो जल्दी पहुंचना है पहली मिस्टेक जो अभ्यर्थी ज़्यादातर लोग करते हैं। आइए दूसरी पे नज़र डालते हैं। दूसरी एक बड़ी मिस्टेक जो है वो अभ्यर्थी यह करते हैं कि स्पीड टाइपिंग वहाँ पे कर देते हैं। स्पीड टाइपिंग पे ज़्यादातर स्टूडेंट्स फेल हो रहे हैं, क्योंकि वो स्पीड में टाइपिंग करते हैं। घर पे 1-2 बार किए तो निकल गई, उनको लगा कि ज़्यादा हाई स्पीड निकल रही तो स्पीड में टाइपिंग करते हैं। तो स्पीड में जैसे ही टाइपिंग करना शुरू करेंगे आपकी मिस्टेक होना शुरू हो जाएगी और आपकी एक्यूरेसी गिर जाएगी, साथ ही आपकी स्पीड भी कम हो जाएगी। तो आप इस बात का खास ध्यान रखिए कि स्पीड आपको नॉर्मल चलना, एक एक लेटर को अपने दिमाग में ध्यान में रखते हुए आपको देखना है और टाइप करना है। तो अगर एक एक लेटर आप टाइप करेंगे तो निश्चित ही आप अच्छी एक्यूरेसी के साथ अच्छा स्पीड वहाँ पे गेन कर पाएंगे। चाहे हिंदी हो या इंग्लिश, आपको सब में वही करना है। और एक बात खासा ध्यान रखना है आपको कि कंट्रोल और इंटर बटन पे क्लिक ना करें। कंट्रोल और जिसे CTRL कहते हैं, कंट्रोल होता है, तो कंट्रोल और इंटर का कतई प्रेस ना हो, इस बात का ध्यान रखिएगा। और अगली गलती पे अगर ध्यान डाल लें तो अगली गलती हो जाती है अपना जो है जहाँ बैठते हैं वहाँ पे अपने आप को कंफर्ट ना करना, कंफर्टेबल ना करना। वहाँ पे मतलब कि आप बैठते हैं तो आपको लगता है कि हल्का ऊंचा होना चाहिए, नीचे होना चाहिए, तो आप ऐसे ही शुरू कर देते हैं हड़बड़ाहट में टाइपिंग, और आप अपने आप को स्थिर नहीं कर पाते हैं। तो उसमें क्या होता है, बीच में जब टाइपिंग आप शुरू कर देते हैं तो उसमें दिक्कत होती है। उसमें दिक्कत ये होती है कि आप अगर अपने जिस हिसाब से घर पे टाइपिंग कर रहे हैं उस हिसाब से अगर नहीं बैठें तो कहीं कीबोर्ड हिलेगा, कहीं कीबोर्ड खिसकेगा, कहीं आपको कुछ दूसरे तरीके से मतलब हाथों को महसूस होने लगेगा कीबोर्ड टेढ़ा हो गया है, या हम नीचे जा रहे हैं या हम ऊपर हो रहे हैं। ऐसा होता है कि अगर आप बिल्कुल सही जोन पे नहीं बैठे हैं तो आपको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। तो ये 3 गलतियाँ जो बड़ी गलतियाँ हैं जिसके बारे में स्टूडेंट ज़्यादातर मिस्टेक करते हैं, उन्हीं के बारे में हम यहाँ पे देखे हैं। और कोई गलती अगर मुझे लगती है कि आपको भी लगती है अगर, तो मुझे कमेंट करें, और मुझे अगर महसूस होता कि ये गलती स्टूडेंट कर रहे हैं उसके बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियोज़ में अवगत करा देंगे। तो अगर आपको लगता है कि कोई है जो गलती मैं मिस कर रहा हूँ तो आप वहाँ पे कमेंट करें, हम उसको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर शामिल करेंगे और आगे के स्टूडेंट्स को फेल होने से बचाने में कारगर होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। और मन लगा के टाइपिंग करते रहिए जिससे आपकी टाइपिंग निकल जाए। और हाँ, मैं आपको बताना चाहूँगा मेरे चैनल पे रोज़ आपको वीडियोज़ मिलते हैं टाइपिंग से संबंधित, उनका रिव्यू किया जाता है। रोज़ आपको 3 से 4 वीडियो मिल जाते हैं। फर्स्ट शिफ्ट के 2 होते हैं और सेकंड शिफ्ट के 2 होते हैं, कि कभी कभी सेकंड शिफ्ट का एक ही अपलोड करते हैं। तो ध्यान रखिएगा, आप रेगुलर बने रहेंगे हमारे चैनल पे तो 100% आपको गुड
रिजल्ट मिलने वाला है। तो यही आपको बताना था। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक।